आज की इस वीडियो में आप जानेंगे बहुत ही अच्छा नुस्खा जो कि कारआमद है और बहुत ही फायदेमंद है। तजुर्बे से गुजरा नुस्खा आज मैं आपको बताऊंगी। वो है काली खांसी को दूर करने का, जो कि बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं बच्चे बड़े भी, जिनको काली खांसी हो जाती है। आज उसका इलाज बहुत ही आसान और बहुत ही फायदेमंद है। तो आइए जानते हैं कि आपने क्या चीज़ें लेनी है और इसका इस्तेमाल किस तरह करना है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं बाजी परवीन और आप देख रहे हैं बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। तो जैसा कि मैंने बताया कि काली खांसी के लिए आज मैं बहुत ही अच्छा नुस्खा बताने वाली हूं जो कि बहुत ही फायदेमंद है। तो अगर आपको कोई बीमारी है तो बराए मेहरबानी तफसील से लिखा करें, जैसे कि आपकी उम्र कितनी है, मर्ज कितना पुराना है, आपने डॉक्टर को दिखाया कि नहीं, साथ में कोई बीमारी तो नहीं, जैसे शुगर हो बता दें मुझे, ताकि मैं उस हिसाब से आपको अच्छी से अच्छी दवाई बता सकूँ। इसके अलावा अपने शहर का नाम लिखना मत भूलिएगा। आज का लाइक टारगेट होना चाहिए कम अज़ कम 600, क्योंकि आज बहुत ही अच्छा नुस्खा बताने वाली हूँ और बहुत ही तजर्बे से गुजरा हुआ है। तो सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो आपने क्या लेना है, शहद का आपने इस्तेमाल करना है, जो कि खालिश होना चाहिए, जो जमता नहीं है। ये देखिए, खालिश शहद की पहचान ये है। और उसके बाद आपने नमक का इस्तेमाल करना है, जो कि आपके किचन में मौजूद है। उसके बाद जो है आपने अजवाइन, देसी अजवाइन, जो कि आप पंसारी की दुकान से ले सकते हैं। अच्छे स्टोर पे भी आपको देसी अजवाइन मिल जाएगी। तो इसको आपने घर लाकर साफ सुथरा करना है। शर्त यह है कि आप घर लाकर हर चीज़, जब मैं वीडियो में ये कहती हूँ कि आपको घर लाकर ही आपने हर चीज़ें लाकर साफ सुथरी करनी है, क्योंकि आप एक दवा तैयार कर रहे हैं खाने के लिए। क्योंकि आपके घर में जब ये चीज़ें आएंगी तो आप खुद देखेंगे इसमें मट्टी, पत्थर, कंकड़ जो भी होगा, आपने इसको साफ करना है। साफ करने के बाद अपने हाथ से दवा तैयार करनी है। जिस तरह हम घर में खाना बनाते हैं तो अपने हाथों से सफाई से बनाते हैं, तो हमें कोई बीमारी नहीं होती। जैसे ही हम बाहर का खाना खाते हैं तो हम बीमार हो जाते हैं। इसलिए मेरा यही कहना होता है कि घर में लाकर दवाई को साफ कीजिए और उसको बनाइए, फिर आपको बहुत जल्द फायदा होने वाला है। तो आपने क्या करना, अजवाइन और शहद और आपने नमक, और इसका इस्तेमाल किस तरह करना, थोड़ी सी आपने अजवाइन और नमक को आपने बारीक पीसकर आपने शहद में मिला लेना है। थोड़ी सी अजवाइन से मतलब है 2 चुटकी, आपने ये चुटकी है आपकी, 2 चुटकी आपने अजवाइन लेनी है और आपने 1 चम्मच शहद, और उसके बाद आपने 1 चुटकी आपने नमक। इन चीज़ों को आपने मिलाना है और मिलाने के बाद आपने दिन में 3 बार आपने चटाना है। बार बार भी आप चटा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत फ़ायदेमंद चीज़ है, इसका कोई नुकसान नहीं है। क्योंकि अगर बार बार खांसी उठ रही है तो बार बार भी दे सकते हैं, इसमें कोई ऐसी बात नहीं कि नुकसान देगी। तो आपने 3-4 बार अगर आप चटाएंगे तो ये काली खांसी के लिए मुफीद है। काली खांसी में ताज़ा दही खिलाना भी बहुत मुफीद होता है। और बाज़ लोग कहते हैं जी दही खाना नहीं चाहिए, मीठा दही होना चाहिए, क्योंकि मीठा दही जो है बहुत फ़ायदेमंद होता है। अगर आप घर के अंदर दही जमा लेते हैं तो वो भी बहुत फ़ायदेमंद होता है, क्योंकि बाहर का खट्टा दही होता है। आप घर में लाएं और थोड़ा सा उसमें दही मिलाकर और जमा कर रख दें। सुबह को आप देखेंगे आपका बेहतरीन दही जमा हुआ। मैं खुद घर में ऐसे ही दही जमाती हूँ और बनाकर हम इस्तेमाल करते हैं। हमने कभी बाहर की दही नहीं खाई, मैं खुद ही घर में जमाकर अपने बच्चों को और खुद मैं इस्तेमाल करती हूँ, और बहुत ही फायदेमंद और बहुत मज़े की बनती है और मीठी दही होती है। आप भी इसी तरह घर में जमाकर अपने मरीज को दें और वो मीठी दही बनेगी। बाहर की जो दही होती है वो खट्टी होती है, जो कि खांसी के लिए जो है नुकसान भी दे सकती है, क्योंकि खट्टी दही गले के लिए बहुत ही नुकसानदेह होती है। इसलिए आपने घर में मीठी दही बनाकर दे सकते हैं। जब भी आपका दिल चाहे तो आप दही खा सकते हैं घर की। तो इस तरह जो है आपको बहुत ही फ़ायदा होने वाला है। काली खांसी को दूर करने के लिए आपने मेरे इस नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल करना है। इंशाल्लाह ताला आप इस बीमारी से दूर हो जाएंगे। कम अज़ कम आपने महीना भी नहीं आपका गुजरेगा कि आपकी खांसी जो है दूर हो जाए। कम अज़ कम 1 महीना ज़रूर आपने दवाई का इस्तेमाल करना है। अगर आप मेरे मज़ीद नुस्खे हासिल करना चाहते हैं तो हम मुझे ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज और ग्रुप बाजी परवीन लिखकर ज्वाइन कर सकते हैं। और इसके अलावा ख़वातीन के मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए हमने बनाया फेसबुक ग्रुप जिसका नाम बाजी परवीन वुमेंस हेल्थ है, जो कि सिर्फ ख़वातीन ज्वाइन कर सकती हैं। मज़ीद रहने के लिए विजिट करें मेरी वेबसाइट bajiparveen.com। अपना बहुत सारा ख्याल रखना है। अपने चाहने वालों को मोहब्बत से, प्यार से की नज़र से देखा करें, और अपने बूढ़ों को प्यार की नज़र से देखा करें, ताकि वो आपके लिए दुआ गो बने और आपकी बीमारियाँ दूर हों। और बच्चों को शफ़क़त और मोहब्बत से, प्यार से घर में इससे बात किया करें, ताकि वो भी आपसे प्यार करें। और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखा करें, क्योंकि ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है और अपने प्यारे जब बिछड़ते हैं फिर बहुत तकलीफ होती है। तो अपना बहुत सारा ख्याल रखना। इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी रही। कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।